रामचंद्र की जाएगा यही घर में मैं नहीं बेटवा तुम तरह नहीं देखता अबे साले खाओ बेटवा धुआं खाओ जा पानी उनी पी लेता तब जा लालचंद ये पिए चलो था पी ले है ना हाँ पानी नहीं पिए दादा रामचंद्र किए जाएगा हमारे बेटवा कब है निर्दा दे जाएगी कहाँ खवाई बात तो सही है तो कठवा खवाई पानी वानी पी तब जा नहीं यार जल्दी पिए पानी पिए ये है ना हाँ ये ना स्वाद लेका नोक लागत तो हिंदी में है क्या कई तारीख के कर होई अरे 4 तारीख को कोई हमारा घर की जावे खबर किया बात तो सही है बेटवा का करिए तारीख अबे साले